अस्सलाम वालेकुम, मैं मुनीर अहमद। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल OSC ऑटोज़। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। आज जो मेरा टॉपिक है इस इंजन की आवाज़ के हवाले से है। जो चलते चलते गाड़ी बंद हो गई है, अब जो है वो गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो रही लेकिन आवाज़ कर रही है। वो कौन सा आवाज़ है वो भी मैं आपको किक मार के चेक कराऊंगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहेंगे। काइंडली मेरी गुजारिश है, अगर मेरे इस चैनल पे न्यू व्यूवर आए हैं वो भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जो न्यू मैकेनिक आए हैं वो भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। अभी मैं किक मारकर आपको इसका आवाज़ चेक करा देता हूं। तो आप देख सकते हैं ऐसे आवाज़ कर रही है जैसे कि इसकी टैमक चेन टूट गई है या इसके जो वाल होते हैं वो टेढ़े हो गए हैं। पहले मैं जो है ये टैमक चेन वाली जो गोल टिक्की है ये उतार कर इसकी जो है मैं टैमक चेन चेक करता हूं। अगर टैमक चेन टूट गई है तो ये किस वजह से टूटी है और किस लिए टूटी है ये सारी डिटेल आपको देने वाला हूँ। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो लास्ट तक देखते रहें। तो ये देख सकते हैं इसकी जो टैमक चेन है वो तो नहीं टूटी लेकिन इसके जो रबर हैं मेरे ख्याल में वो सारे ही बाहर आ गए हैं। ये आप देख सकते हैं ये क्यों टूट जाते हैं और किस वजह से टूट जाते हैं ये आज इसी वीडियो में आपको बताऊंगा। तो आप भी इस चीज़ से एहतियात करेंगे ताकि इसके रबर और जो टैमक चेन है वो ना टूटे। अगर इसके जो रोल रबर टूट गए हैं, इसकी टैमक चेन जो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल ही ढीली हो गई है। अगर ये चलते में स्पीड में गाड़ी है होगी तो जो हमारे व्यूवर हैं या कस्टमर ये गाड़ी जो बनवाने आया है ये कहता है कि चलते चलते जो है ये आवाज़ करके बंद हो गई है। लेकिन इसके जो रोल रबर हैं ये आप देख सकते हैं ये टूट गए हैं। अगर इससे रोल रबर टूटने की वजह से अगर टैमक चेन आउट हो गई होगी तो इसके जो वाल हैं वो भी टेढ़े होने का ख़तरा है। पहले हम इसकी जो टैमक चेन है वो चेंज करेंगे और इसकी जो मैग्नेट कवर है यानी कि मैग्नेट टापा ये उतार कर इसकी जो है टैमक चेक करेंगे। अगर टैमक आउट नहीं हुई वो तो हम इसके सिर्फ़ और सिर्फ टैमक चेन ही और रबर डालकर इस गाड़ी को सेट करके स्टार्ट करेंगे। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहेंगे। पहले मैं ये टापा खोलता हूँ, टापा खोलने के बाद जो है सारी डिटेल आपको दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहें। तो मैंने जो है इसका मैग्नेट टापा उतार दिया है यानी कि मैग्नेट कवर उतार दिया है और इसकी टैमक भी मैंने सेट कर दी है। ये आप देख सकते हैं ये टी का निशान और ये मेन पीस यानी कि मेन टापे का निशान सामने रख कर आपको इसकी टैमक चेक करा देता हूँ कि टैमक चेन इसकी चलते में कितनी आउट हो गई है। ढीली होने के बाद रोल रबर होने ख़त्म होने के बाद ये कितने जो है टैमक आउट हो गई है वो मैं आपको लाइव चेक करके दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं इसका निशान यहाँ पे खड़ा हुआ है, ये आप चेक कर सकते हैं ये खड़ा हुआ है। ये निशान जो है इस कट के सामने होना चाहिए। ये जो कट खड़ा है ना ये हेड में इस कट के सामने जो है वो खड़ा होना चाहिए। लेकिन इसका जो टाइमक आउट है कितने धंधे आउट है 1 2 3 4 धंधे आउट हैं। लेकिन इसके जो वाल हैं वो भी टेढ़े हो गए होंगे क्योंकि टैमक चेन इतनी आउट हो गई है। फिर भी हम इसको पहले टैमक चेन जो है डालते हैं। टैमक चेन डालकर इसको स्टार्ट करके देखते हैं कि स्टार्ट होती है या नहीं होती। अगर स्टार्ट हो गई तो ठीक है, नहीं तो हम इसकी हेड खोल के इसके वाल वगैरह सेट करेंगे। और पहले ये चेक करें, आप देख सकते हैं इसके अंदर कितनी जो है रस्ट वगैरह जमी हुई है। ऐसे लगता है कि तकरीबन साल से या 6 महीने से इसकी जो है टोनिंग भी नहीं कराई गई। पहले हम इसको क्लीन एंड नीट करते हैं, इसको वॉश वगैरह करते हैं, साफ़ करते हैं। साफ़ करने के बाद हम इसका मैग्नेट खोलेंगे। मैग्नेट खोल कर फिर इसकी जो है हम चेसी प्लेट निकाल कर इसको टैमक चेन डालेंगे। टैमक चेन डालने के बाद आपको स्टार्ट करके भी चेक कराएंगे। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहेंगे। पहले आप ये चेक कर सकते हैं कि इसके अंदर कितना रस्ट जमा हुआ है, रेत जमा हुई हो गई है। तो ये नुकसान किस वजह से हुआ है वो आपको मैं लास्ट में बताऊंगा कि रबर टूटने की क्या वजह होती है, टैमक चेन ख़त्म होने की क्या वजह होती है। तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखते रहेंगे। साथ ही प्यारा सा कमेंट भी कर दें ताकि मेरा हौसला अफजाई होती रहे। मज़ीद ऐसी वीडियो बनाकर आप दोस्तों तक शेयर करता रहूँ।
तो ये आप देख सकते हैं मैंने इसकी सफाई वगैरह खोलकर इसकी चेसी प्लेट यानी कि कोयल प्लेट खोली है। तो ये आप देख सकते हैं इसमें कितना कचरा आ गया है और इसके रोलर रबर जो है वो बिल्कुल ही टूट गए हैं। दोनों रोलर रबर ये आप चेक कर सकते हैं इसमें कितना कचरा आ गया है, ये आप देख सकते हैं। इसीलिए ये आवाज़ कर रही थी। और इसी के रबर टूटने टूटने की क्या वजह बनी और ये आपको सारी डिटेल लास्ट में देने वाला हूँ। तो ये आप वीडियो लास्ट तक देखते रहें। ये टैमक चेन खोलता हूँ, खोलने के बाद इसमें जो है टैमक फिट करके आपको इसका साउंड वगैरह भी चेक कराऊंगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहेंगे। ये कचरा जैसे ही गाड़ी बंद हुई है तो इसने दोबारा स्टार्ट करने की कोशिश नहीं की। अगर इसमें ज़्यादा चलाता स्टार्ट करके चलाता रहता तो इसका कचरा जो है वो इंजन में आ सकता था। इंजन से होते हुए ये जो है ऑयल पम्प जाली में चला जाता। ऑयल पम्प जाली बंद होने के बाद जो है इसका इंजन भी ख़त्म हो सकता था, पिस्टन भी सीज हो सकता था। लेकिन इसने गाड़ी चलाई नहीं। जैसे ही मोटरसाइकिल यानी कि इसकी टैमक चेन आवाज़ कर गई तो इसके मोटरसाइकिल को बंद करके ये खड़ा दिया था ताकि इसका मज़ीद नुकसान ना हो। तो अब आपको मैं लाइव दिखा रहा हूँ। इसके रोलर रबर के जो टुकड़े हैं वो साइडों में पड़े हैं, इस जगह पे पड़े हैं और इसकी और कोई लीकेज वगैरह नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ जस्ट ये आवाज़ करके बंद कर हो गया था। तो पहले मैं ये खोलता हूँ, खोलने के बाद ये सेट करके आपको दिखाऊंगा। अब जो मैंने ये सफाई वगैरह कर दी है, लेकिन मैं आपको एक बात समझा रहा हूँ। जब भी आप टैमक चेन डालें तो ये अटैचनल रॉड, इसको हम अटैचनल रॉड भी बोलते हैं और ऑयल पंप भी बोलते हैं, टैमक किली भी बोलते हैं। आप अगर टैमक चेन डालने से पहले ये आपने लाजमी चेक करनी है। अगर इसकी जो गोली या लगी हुई है, अगर ये सीट ख़राब हो तो ये आपने अटैचनल रॉड यानी कि ऑयल पंप जो किली है, रॉड है, ये आपने चेंज कर लेनी है। अगर आप नहीं चेंज करेंगे तो जब भी आप टैमक चेन न्यू डालेंगे तो कुछ देर के बाद जो है ये दोबारा आवाज़ करने लगेगी टैमक चेन। तो उससे पहले आपको ये मैं बात समझा रहा हूँ। अगर आपकी टैमक चेन न्यू डाली गई है उसके बाद भी आवाज़ कर रही है तो ये आपने लाजमी चेक करनी है। अगर आप टैमक चेन चेंज कर रहे हैं तो टैमक चेन चेंज करते वक्त ये आपने अटैचनल रॉड यानी कि ऑयल पंप किली और ऑयल पंप रॉड ये आपने लाजमी चेक करनी है। ये टैमक का ऑयल पंप होता है। जैसे कि ये जैसे ही वर्क करता है तो ये ख़ुद ब खुद प्रेशर बन जाता है इसका, तो ये टैमक चेन टाइट हो जाती है। तो ये आपने लाजमी चेक करनी है। तो ये जो है मैं यही डाल रहा हूँ, न्यू नहीं डालूँगा क्योंकि ये इसकी अटैचनल रॉड बिल्कुल ही सही है। इसका गोली वगैरह आप देख सकते हैं, जो ये गोली है ये भी बिल्कुल सही है और इसका स्प्रिंग जो है वो भी बिल्कुल सही है। अगर ये ख़राब होती तो मैं चेंज करके फिर इसकी टैमक चेन चेंज करता, लेकिन ये सही है। ये मैं यही रहने दूंगा और टैमक चेन और रोलर रबर चेंज करूंगा। तो अभी मैंने इसमें जो है टैमक चेन डालकर फिट कर दी है मुकम्मल तरीके से। इसकी सफाई वगैरह भी की और इसकी और टैमक चेन भी इसमें न्यू डाल दी। और ये आप देख सकते हैं इसमें मैंने जो है क्राउन कंपनी की जो टैमक चेन है वो डाल दी है और इसके रोलर रबर जो है मैंने फ्यूचर के डाले हैं। फ्यूचर के जो बगैर बुश वाले होते हैं वो डाले हैं। आप भी अगर इसमें टैमक चेन चेंज करें तो सबसे पहले आपने इसका जो है ये अटैचनल रॉड भी चेक करनी है और जो रोलर रबर डालने हैं वो बगैर बुश वाले डालने हैं। और इसकी जो रोलर रबर ख़त्म होने की वजह है वो मैं आपको बताता हूँ। पहले आपको स्टार्ट करके ये गाड़ी चेक करा देता हूँ। अब आप चेक कर सकते हैं इसका आवाज़ जो है टैमक चेन का बिल्कुल ही ख़त्म हो गया है, लेकिन इसके जो टैपर हैं वो मामूली ढीले हैं। तो पहले मैं इसके टैपर वगैरह भी सेट करूँगा। सेट करने के बाद जो ये कस्टमर को मैं गाड़ी दे दूँगा। लेकिन मैं आपको एक बात क्लियर कर दूँ, ये टैमक चेन या रोलर रबर ख़त्म होने की ये वजह थी कि इसमें जो है इंजन ऑयल जो है नकल डाला गया था, यानी कि डुप्लीकेट डाला गया था, ओरिजिनल नहीं डाला गया था, जिसकी वजह से जो ये गाड़ी गर्म हो गई थी। गर्म होने के बाद इसके जो रोलर रबर हैं वो टूट गए थे। तो आप भी
ख़ास ख्याल किया करें। जब भी आप मोबाइल चेंज करें तो मोबाइल आपने खुद चेक करके या उसी से लेना है मोबाइल जहाँ पर आपका एतमाद हो और वो आपको जेन्युइन मोबाइल देता हो। लेकिन आप जब भी इसमें जो इंजन है, इंजन ऑयल है यानी कि मोबाइल है, अगर वो आप नकल इसमें डालोगे तो इसकी पेमेंट जो है वो भी ख़त्म हो जाती है, इसके रबड़ भी टूट जाते हैं और इसका जो इंजन है वो जो है इंजन का जो मेन मसला होता है पिस्टन बिगड़ ये भी ख़त्म हो जाते हैं। आपको जस्ट इसमें मोबिल जो है वो जेन्युइन डालना है। अक्सर कर जो नुकसान होता है वो ऑयल की वजह से होता है। जब ऑयल पहले से यूज़ होता है तो उसको सिर्फ और सिर्फ ये साफ़ करके जो है दोबारा पैक किया जाता है। जब आप दोबारा इंजन में डालते हो तो उस टाइम ये गाड़ी आवाज़ भी करती है, आवाज़ भी चेंज कर जाती है और इसमें वो रबड़ भी टूट जाते हैं, इसकी क्लच प्लेट भी टूट जाती है, इसको जो रिंग है उसको भी जो है माटा आ जाता है यानी कि रबड़ लग जाती है, जिसकी वजह से इंजन जो 5 साल चलता है वो 1.5 साल भी नहीं चलता। ये सारा जो काम होता है ऑयल का होता है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही करें बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें। इसी वीडियो के साथ वैसी आर्डर उनको दीजिएगा। मिलते रहेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।